just want to say congratulations to the people that are doing this and all the founders. Congratulations, that's amazing. And I'm very excited to see this ballroom. And it's very classy, it's very nice. And I love that stuff, the red carpet, I love it, it's amazing. I do like to party, so everybody should party over here. What do you want to say about your clothes and today's outfit? Oh yeah, man. You know me, Akash is a rock star, so I'm dressed like a rock star, as you see. So yeah, that's about it, man. So, Big Boss, if friends bhi yahan par aane wale hain, unko milne ke liye kitne excited hai aur kitni meetings hoti hai Big Boss ke baad. Actually, whenever I meet anybody from Big Boss, it's like family to me. We were so close to each other for 105 days. It was just wonderful. So whenever I meet someone, it just feels great. It's like I'm getting my family back. And I love Big Boss. Big Boss is a very big platform. Because of Big Boss, my song Bang Bang famous hua hai, jo maine abhi shoot kiya hai Mr. Baz and Priyan. Ke saath. And it's going to be coming out. Ye maine teaser aa raha hai, and our poster release is there. From NV Worldwide, Vinay Bhardwaj. And our director, Mr. RPM, Rishabh Prakash Mishra. So best of luck for that. Hey, it's like, you know, tum logo to pata hai, I got the guns, bang bang. Yes, I'm a thug, wild, cool, crazy, happening ladka hai, bang bang. Yeah, I'm joking, man. Enjoy yourself. We're gonna enjoy ourselves today. Akash, lastly, aapse jaanna chahunga, Shilpa Shinde ka ek MMS aaya tha, uske baare mein kya kahenge aap? I'm so sorry. I don't want to talk about this. Shilpa Shinde is a very nice lady. So just let's keep it at that. Congratulations, Shilpa. We love you. Something jitna aap luxurious create kar sakte hai to utna banquet luxurious create karo. It's for the elite class, and the space was column free, so the entire concept was creating it like a museum. So the entire ceiling aap dekhenge to it's like an art piece, or rest everything is like a Roman museum sort, very old and vintage, but the ceiling is very modern, so it's a play of old and new. As I thought process ke sath create kiya gaya. And he is also the person who's designed all the venues, Bombay Cocktail Bar, Bandra Blanco, Blanco Andheri, and now Ballroom by BCB. So he's the main brainstorm of behind everything. It's all the clients actually. Right. So ye sabse kaise alag hone wala hai, kya USP hone wala hai? The USP is we can do all sorts of events out there. Basically, ballrooms are, banquets are, jahan pe sirf weddings hoti hain usually sirf, or cocktail functions hote hain. But we've created, he's created a place that can be utilized for all purpose in terms of all sorts of events, whether it is a corporate event, a wedding event, private themed parties, pop-up events, flea markets, because it's a pillarless banquet. So it's going to cater to all segments of events. So we can expect the most celebrities came for Bollywood. Yes, we can. Cheers, thank you. Party karna kitna pasand karte hai aur iske ballroom ke launch ke bare mein kya kehna chahenge? देखिए पार्टी करना जो है वो मैं बहुत ज़्यादा पसंद करता हूँ. उसका कारण है कि इसी बहाने बहुत सारे दोस्त मिल जाते हैं, बहुत सारे नए दोस्त मिल जाते हैं, कुछ पुराने दोस्त मिल जाते हैं. तो पार्टी एक मात्र ऐसा स्थान है कि जहाँ पर आप अपने आप को एंटरटेन कर सकते हो, क्योंकि काम के लिए तो आप जाते हो हर जगह पे, लेकिन जब खुद के मनोरंजन करने का मौका मिलता है तो पार्टी में मिलता है. तो हमारे कुशल जी ने आज जो बॉलरूम बनाया है, मुझे आई एम श्योर कि यहाँ पर अब बहुत सारी पार्टियाँ होने वाली है और बहुत सारी पार्टियों में मुझे आने का मौका मिलेगा. तो आई एम वेरी हैप्पी फॉर दिस बॉलरूम. कुशल जी बहुत मुबारक हो आपको. थैंक यू सो मच. थैंक यू सो मच. पर्टिकुलर सॉन्ग जिसके ऊपर सुनील पाल परफॉर्म करना पसंद करते हैं, हमने देखा है आपको कॉमेडी, लेकिन डांस करना कितना पसंद करते हैं? मुझे डांस तो वैसे आता नहीं है, लेकिन देसी स्टाइल में जो हाथ पांव हिलाना जिसे कहते हैं, वो मैं हर गाने में कर लेता हूं. और इसलिए मुझे जितने भी डांसिंग नंबर है वो बहुत पसंद है, खासकर भोली सूरत दिल के छोटे, नाम बड़े और दर्शन छोटे, दर्शन छोटे, भोली सूरत दिल के खोटे, नाम बड़े और दर्शन छोटे. सोनम गुप्ता तो बेवफा थी ही, सोनम गुप्ता थी बेवफा,
अब सोनम कपूर भी हो गई शादीशुदा। सो ऑल द बेस्ट, मेरी बहुत सारी शुभकामनाएं। काफ़ी लोग वहां पर पहुंचे, औरतें भी पहुंची सेलिब्रिटी में, जेंट्स भी पहुंचे और करण जौहर भी पहुंचे। तो सुना है कि सोनम कपूर ने के ज़िंदगी में बहुत दुख था, अब उसके जीवन में आनंद आ गया है, आनंद आहूजा आ गया है। और जीजा का स्वागत जो है जानवी कर रही है, तो मुझे एक गाना याद आ रहा है, जीजा जो है आनंद जी के गा रहे हैं, खाली सोनम नहीं जानवी भी मंगदा, खाली सोनम नहीं जानवी भी मंगदा, जीजा साली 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 जीजा रिश्ता। तो रिश्ता बहुत अच्छा है और सोनम फाइनली आपको मिल गया, सावरिया हो हो हो, सावरिया हो हो हो, और बहुत ही अमीर कामयाब बिजनेसमैन है, इसलिए आप ये भी गाना गा सकते हैं, प्रेम रतन धन पायो मैंने, प्रेम रतन धन पायो। लेकिन कितने भी कामयाब और कितने भी बड़े आनंद आहूजा आप हैं, आपकी सबसे बड़ी कामयाबी है कि आपको सोनम जैसी टैलेंटेड और प्रतिभाशाली दुल्हन मिली है। तो आपको बहुत सारी शुभकामनाएं कि सोनम कपूर की वजह से आज पूरी दुनिया आपको जानने लगी है। तो इसलिए दौलत एक तरफ, औरत एक तरफ, और जब दौलत और औरत एक साथ मिलती है तो आदमी की असली शोहरत होती है। तो फिर जो है मेरी तरफ से पूरे कपूर परिवार को बहुत सारी शुभकामनाएं, ऑल द बेस्ट। मैं मेहंदी के प्रोग्राम में जाने वाला था लेकिन जाके देखा वहाँ पर दलहन मेहंदी नहीं है तो मैं गया नहीं। सर आप क्या कहना चाहेंगे, क्या खासियत होने वाली है, क्या यूएसपी होने वाली है? यूएसपी बॉलरूम की यही है कि यहाँ पे हर तरीके के इवेंट्स हम कर सकते हैं, बीट प्राइवेट पार्टीज, बीट वेडिंग्स, बर्थडेज, मेहंदी सेरेमनीज, प्रोडक्ट लॉन्चेस, एवरीथिंग यहाँ पे हम कर सकते हैं, यही बॉलरूम की खासियत है। और इसको इसी तरीके से हमने डिज़ाइन किया है कि अंधेरी में आप वेस्टर्न सबर्ब्स में आप देखोगे कि इस प्रकार का डिज़ाइन आपको कहीं नहीं मिलेगा। तो आप यहाँ पे पार्टी भी कर सकते हैं, कॉन्फ्रेंसिस भी करते हो, सारे तरीके के इवेंट्स कर सकते हैं, यही बॉलरूम की खासियत है। लास्ट डे सीरियल सर, 2019 का इलेक्शन आने वाला है, प्रिपरेशन अभी सबकी, तो ये तो आपको लगता है कि मोदी की सरकार फिर से आनी चाहिए या फिर क्या ठीक होने वाला है? मैं किसी पार्टी के ना तो फेवर में हूँ ना किसी के अपोजिशन में हूँ। मैं भारतीय जनता से ये कहना चाहता हूँ कि सच्ची देशभक्ति ये है कि आप अपने खुद के काम को अच्छी नीयत से और ईमानदारी से करें, इससे बड़ी देशभक्ति कुछ नहीं हो सकती। और बाकी इतिहास गवाह है, आगे भी आप देखेंगे, किसी के भरोसे मत रहिए। कोई नेता, किसी पार्टी का नेता या कोई भी व्यक्ति या कोई भी बहुत कुछ भी, उम्मीद पर मत रहिए, आप अपना काम खुद कीजिए, तभी आप भी खुश रहेंगे और देश भी आगे बढ़ेगा। बॉम्बे कॉकटेल बार इज़ वन ऑफ द बेस्ट बार्स इन दिस एरिया एंड आई एम श्योर द न्यू कॉन्सेप्ट, आई एम नॉट सीन इट येट बट आई एम वेरी एक्साइटेड टू सी इट एंड आई विश देम ऑल द बेस्ट, और बहुत बढ़िया होने वाला है। क्या सबसे ज़्यादा एक्साइटेड है, मतलब क्या देखने के लिए सबसे ज़्यादा? मुझे कुछ पता नहीं, भाई साहब ने बुलाए, हम आगे अब देखते क्या होता है। इनके इनके सारे वेंचर्स बढ़िया है तो ये भी माइंड ब्लोइंग होगा। He is a buddy and thanks a lot for coming by. Thank you. And I'm sure he's gonna love the ballroom. He's gonna host and play a lot of many events out here, that's for sure. One of the best person, best DJs for weddings and everything. So obviously, to ye to aate hi rahenge hamare yahan pe, pakka hai. Also, it's a great thing that there's a ballroom outside a 5-star hotel in Andheri nearby. So it's a great, great concept. Great, thank you. Thank you. एक्चुअली पार्टीज़ टू बी ऑनेस्ट हम ज़्यादा करते नहीं हैं, बट इट्स जस्ट दैट के जिन्होंने हमें इन्वाइट किया है उनके पहचान के अच्छे रिलेशन है, और वी हैव कम टू दिस प्लेस बॉम्बे कॉकटेल बार एंड इट्स अ नाइस प्लेस, और इट्स अ गुड वेंचर के यू आर ओपनिंग अप अ न्यू ब्रांच, सो इट्स ऑलवेज गुड जब व्हेन द पर्सन इज़ ग्रोइंग एंड इंसान जब मतलब in a way successful ho raha hai, it feels nice sharing success with a lot of people. So yes, it's we are excited to see the new place and of course we are hopefully we'll be chilling also soon. जैसा बात ने कहा, हम लोग के एक रिलेटिव का ये है एंड मैं मेरे खुद के गानों पे डांस करना पसंद करता हूँ एंड मेरी सिस्टर के, सो यार बात कैसी है यार, या सीजन 3 जल्दी
एक्साइटेड है और क्या कॉम्प्लीमेंट्स मिल रहे हैं लुक को लेकर? जी एक्चुअली टू बी ऑनेस्ट पीपल हैव लव्ड इट एंड दे हैव बीन लाइकिंग इट एंड ऑल आर वेटिंग. मैं भी रुका हूँ. 15th मई इज द डेट व्हेन द शो कम्स ऑन एयर एंड वी आर रियली एक्साइटेड. वी रियली वर्क रियली हार्ड एंड इट फील्स ग्रेट जब ऑडियंस का सपोर्ट आपके साथ हो. सो यस, आशा करता हूँ एंड आई होप दैट पीपल यू गाइज लव इट, लव द शो एज यू गाइज हैव बीन लविंग एंड सपोर्टिंग अस थ्रू आउट. इस बार जो वेब पर आने वाला है तो कुछ मुश्किलें होती हैं या फिर जी? एक्चुअली फॉर एक्टर्स पॉइंट ऑफ व्यू हमें तो आसान हो जाता है क्योंकि हमें कोई डेडलाइन नहीं होती कि जल्दी जल्दी काम करना है ऐसा कुछ. बट हमारा काम हो गया है अब इट इज़ कमिंग ऑन वूट. वूट इज़ द प्लेटफॉर्म एंड अब सिर्फ उनकी रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि कैसे लोगों तक पहुँचाए वो चीज़ को एंड दे आर गिविंग देयर बेस्ट, दे आर गिविंग देयर 100% टू प्रमोट द शो एंड ऑफकोर्स पीपल हु आर इंटरेस्टेड इन वॉचिंग कैसी यार दे विल वॉच एनी हाउ बिकॉज आई फील दैट इट्स अ ग्रेट शो एंड पीपल हैव लव्ड इट सो फार. My next one is Romeo Akbar Walter, which is starring John Abraham, and I'm excited for it. Thank you. Okay. Designer and model. And I am Lakshya Sharma. I am pretending at Mr. India 2017. So Bombay Cocktail Bar ko kya shubhkamnaye dena chahenge aur kitne excited hai andar jaane ke liye aur kya kuch dekhne ke liye excited hai aap? So first of all, we would like to congratulate Ballroom and Bruna Vida for this amazing venture. And Khushal, we're here for Bruna Vida and we're really excited to go in. So let's see how it is. Thanks, amazing. Guys. Thank you. Hi, I'm Sneha Gogoi, fashion designer, Bollywood fashion designer. Hi, I'm Smriti Panchal, Mrs. India Earth, Mrs. Bharat Icon. Today's launch is very, very nice and Ballroom also, we enjoyed a lot and best of luck for this year new launch. Yeah, we have to give best wishes to you. Ahi je Ballroom launch, I am so happy. We are very happy. We are coming today. We are lots of enjoying today. But congratulations to him. God bless. We have a lot of places but very few good places, so and you have to decide where you want to go out, so I'll absolutely visit this place and I'm excited about this one. Are you a party person? Actually I'm not a very party person but I do love to dress up and get out, but in Bombay you don't get to do that. This place looks like a place I would visit. Yeah. It feels great that you guys know about it and you saw it. So first of all, thank you for watching it. And yeah, it just feels great. We actors just need acknowledgement. We need that that feeling that people know you and see your work. And that's what has happened with Hakse, with me. And I'm still very new and it's happening to me. So I'm very grateful and excited for new shows that I'm doing after that because of that. So it's good. I'm doing something. Times of India is coming with their own platform, so I'm doing a show with Shashanka Ghosh. Yeah, so that's the next upcoming project. Yes, thank you so much. मैं विश करना चाहूँगा अपने भाई को, अपने दोस्त को. आई विश देर आर लॉट ऑफ प्लेसेस, हमें बड़ी ज़रूरत है ऑफ गुड प्लेसेस सो दैट वी ऑल कैन बी वेरी कंफर्टेबल अराउंड. बड़ी अच्छी जगह खुली है. मैं बॉम्बे को बोलूँगा कि यहाँ आए, हैव फन बिकॉज गुड होस्ट, गुड प्लेस, सब मज़ा करेंगे. आई थिंक रिक्वायरमेंट ऑफ सच गुड प्लेसेस इज़ वेरी इंपॉर्टेंट. सो आई विश हिम ऑल द बेस्ट एंड आई होप दिस इज़ अ सुपर सक्सेस. अभी अंदर जाने के बाद बताऊँगा यार. मेरी जान, मैं थरकता इतना ज़्यादा नहीं थरकवाता हूँ, समझा कर. बट द फन इज इट्स अ न्यू प्लेस एंड आई देयर इज लॉट्स ऑफ लव एंड लॉट्स ऑफ ब्लेसिंग्स. आई होप एवरीथिंग गोज वेल फॉर यू. बाकी सब गुड लक एंड आई विल ऑलवेज बी हियर एज अ परमानेंट कस्टमर फॉर यू फॉर श्योर, ऑलवेज. थैंक यू.
इट्स ऑन द वे जैसे शुरू होगी मैं तब बताऊंगा, अभी बोलूंगा तो खराब हो जाती चीज़ें यहाँ। तो गुड लक यू गाइस। और पूरा ये तो ऐसा हब लग रहा, मुझे लग रहा मैं न्यूयॉर्क में हूँ, एक ही बिल्डिंग में इतना कमाल ये सब जो बॉल रूम बी एस बी बॉल रूम। और मुझे बहुत मज़ा आ रहा है अभी से ही, अभी एंट्रेंस में इतना मज़ा है तो अंदर कितना मज़ा आएगा वो मैं बता नहीं सकता हूँ। क्या बेस्ट विशेस देना चाहेंगे? नहीं, गुड विशेस हैं मेरी तरफ से, ये जो हैपनिंग प्लेस है ये इसी तरह हैपनिंग हो के चलता रहे, मेरी तरफ से गुड लक है। बहुत ज़्यादा एक्साइटेड हूँ बिकॉज 7,000 स्क्वायर फीट मुंबई में, दैट्स अ ह्यूज प्लेस। आई एम वेरी एक्साइटेड टू गो एंड चेक इट आउट बिकॉज मैंने जो इनके बाकी के भी आउटलेट्स हैं, जैसे ब्लैंको हो गया, अंधेरी का ब्लैंको हो या बैंड्रा का ब्लैंको हो या BCB भी, दे सो ब्यूटिफुली डन, वेरी टेस्टफुली डन इंटीरियर। हाँ, I think that's something we are looking for. Yeah, I am curious to know the interiors of ballroom this time. हम दोनों जरा भी पार्टी, दोनों बहुत कम पार्टीज करते हैं, विच इज़ वाई वी प्रेफर कि हम लोग जब भी कहीं जाएं तो एक अच्छा एक्सपीरियंस हो। वी डोंट लाइक टू यू नो कहीं भी चले जाएं, कुछ अच्छी जगह होती है तभी हम लोग जाते हैं, या ऐसी जगहों पर हम एक्सक्लूसिव प्लेसेस बेसिकली। वी लाइक टू ऑल्सो कीप इन माइंड सच प्लेसेस ताकि हम अपनी फ्यूचर पार्टीज वहाँ होस्ट कर सकें। सो आई थिंक वी जस्ट लुकिंग एट वन मोर प्रोबेबल वेन्यू जहाँ हम लोग रेगुलरली आ सकें, या हम ज़्यादा थिरकते विरकते नहीं है गानों में। क्लब में जाने के बाद आई एम मोर ऑफ अ पर्सनली आई एम मोर ऑफ अ रॉक म्यूजिक पर्सन एंड अ जैज म्यूजिक पर्सन, तो आजकल के गाने दे प्रीटी मच एंजॉयबल ओनली, दे ऑल साउंड वेरी सिमिलर। आई थिंक हम लोग अभी अभी गाड़ी में आते हुए लिंकिंग पार्क सुन रहे थे एंड वी जस्ट रियलाइज कि बॉस ये ओल्ड स्कूल म्यूजिक जब बजता है ना, जो हार्डकोर जब ऑथेंटिक म्यूजिक जब बजता है तो अलग ही मजा आता है। सो आई थिंक आज का फ्लेवर लिंकिंग पार्क का है। वी जस्ट होप दे प्ले समथिंग लाइक दैट टुडे। थैंक यू। हाय, आई एम दिव्यज्योति शर्मा एंड आई एम वेरी हैप्पी टू बी हियर एट दिस इवेंट। कुशाल, कांग्रेचुलेशंस एंड विश यू ऑल द बेस्ट फॉर दिस बॉलरूम। It really looks good and I'm sure Bombay people and suburbs people will going to enjoy this facility of the ballroom and all the best to you and I'm really happy to be here and God bless you. Enjoy all. What best wishes do you like to give? It should prosperous, have a lot of success, have people like us to also come and enjoy ourselves, and obviously it's a new place and new places are always welcome. New crowd and it's a ballroom, so I guess maybe my birthday is coming, I might do my party out here this year, so you can expect me to partying out here in October. Yes, thank you everybody, God bless you. Hi, I'm Dibhijyoti Sharma and I'm very happy to be here at this event. Kushal, congratulations and wish you all the best for this ballroom. It really looks good and I'm sure Bombay people and suburbs people will going to enjoy this facility of the ballroom and all the best to you and I'm really happy to be here and God bless you. Enjoy all. What best wishes do you like to give? It should prosperous, have a lot of success, have people like us to also come and enjoy ourselves. And obviously it's a new place and new places are always welcome. New crowd and it's a ballroom, so I guess maybe my birthday is coming, I might do my party out here this year, so you can expect me to partying out here in October. Yes, thank you everybody, God bless you.